के अवसर पर ठेठ ब्राह्मण के तरफ से विधाता छंद में एक छंद प्रस्तुत है। विधाता छंद जिसमें की और रचनाएं हुई हैं, जैसे कि तुम्हारे नाम की हला, तुम्हारे नाम की माला, ये जीवन तुम्हारा है, सदा जीवन तुम्हारा है, या कुमार विश्वास जी ने भी बहुत सारी कविताओं की रचना की है। लेकिन ठेठ बलामों की बोली में होली के शुभ अवसर पर आप लोगों के सामने चार पंक्तियां प्रस्तुत है। निवेदन करता हूं, पसंद आए तो तालियों की ध्वनि से हमें अनुग्रहित करेंगे, हमारे हृदय स्थल तक आपके तालियों की आवाज पहुंचेगी तो हमारा मन गदगद हो जाएगा, हमारे लिए हो जाएगा। तो प्रस्तुत पंक्तियां हैं कुछ प्रकार से, प्रस्तुत करता हूं कि आइल फिर घूम के फागुन मचावे धूम के फागुन। धन्यवाद धन्यवाद। आगे सुनिए कि आइल फिर धूम के फागुन कि सगरो घूम के फागुन। क्या बात है सर, क्या बात है सर। पियर की खेत सरसों में बुलावे झूम के फागुन। बहुत सुंदर। सरसों की खेत सब तरफ है और प्रकृति भी रंगों का त्योहार अपने तरीके से मना रही है। कहीं पलाश है, कहीं सरसों है, कहीं लाल है, कहीं पीला है। कि पियर की खेत सरसों में बुलावे झूम के फागुन। अगली पंक्ति में अपने दौर को याद करेंगे सब कि कोनो खेत क्यारी में नजर उनका से मिल जाई। कोनो फिर क्यारी में नजर उनका से मिल जाई। और परिणाम क्या होंगे अपने दौर में पहुंच के याद कीजिए कि मधुर मुस्कान खिल जाई, निखारी रूप के फागुन, मधुर मुस्कान खिल जाई, निखारी रूप के फागुन। समत की साल दो सरबा, पिछले दो साल हमने महामारी के दौर को झेला है, बहुत सारी विकट परिस्थितियों का सामना किया है और इस बार शायद दुनिया अमन चैन का सांस ले रही है। और उसके बीच मस्ती को फिर से निमंत्रण देते हुए अगले चार पंक्तियां, होली मस्ती का त्योहार है, विधाता छंद भी मस्ती का त्योहार है और उस मस्ती भरे माहौल में मस्ती को और बढ़ाने के लिए अगली चार पंक्तियां आपके सामने। किस्मत की साल दो सरबा कि हमरो हाल दोसर बा, कोरोना काल बीत गेलक कि अब तो काल दोसर बा, कि पहले भी तो रंग ले ही कह के मत पीछे भगिया। काफी नटखट अंदाज में, चुटीले अंदाज में यह पंक्ति आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं कि पहले भी तो रंग ले ही कह के मत पीछे भगिहा, कहे कि अबीर गोलाल दो सरबा, स्वागत है, स्वागत है, अतोहरो काल दो सरबा, अबीर गोलाल दो सरबा, तोहरो काल दो सरबा, आयल फिर झूम के फागुन, मचावे धूम के फागुन, मधुर मुस्कान खिल जाई, निखारी रूप के फागुन।